हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सुपर लाइट क्लासेस। देखिए, रेलवे ग्रुप डी के से फिजिकल चल रहा है। मैं आपको डी से ग्राउंड इलाहाबाद के जो आपके एनसीआर रीजन की फिजिकल चल रहे हैं उसका आपको रिजल्ट लेकर सामने आया हूं। और आप लोग देखिए, जो रिजल्ट है आपका शाम के चपका दिया जाता है बाहर ही, उसकी फुटेज है हमारे पास। ये हमारे 30 तारीख के बैच की बैच नंबर 2 था हमारा। 30 मार्च मतलब आपकी परसों की जो आपकी रेस संपन्न हुई थी उसके रिजल्ट सामने आए हैं। आप लोग देखिए कितने लोग पास हो रहे हैं, कितने लोग फेल हो रहे हैं। तो बैच 2 था ये आपका। 6 बजे का पहला बैच होता है, उसके बाद 6 बजे के बाद से बैच चालू हो जाते हैं। और कम से कम 8-9 बैच 6 बजे वालों को होते हैं और 7 बजे इनको बुलाया जाता है। उनकी दौड़ तो लगभग 12 बजे के बाद संपन्न होती है। तो देख सकते हैं आप लोग, ये हमारे पहले जो विद्यार्थी हैं, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। आपको जो BIB नंबर लिखा हुआ है आपका चेस्ट नंबर होता है, मेल होते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं 4 राउंड लगाने होते हैं। ये 4 राउंड लगाने होते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ साफ साफ के 4 राउंड लगाने हैं। आपने 4 राउंड लगाए हुए हैं। यदि किसी ने 3 राउंड लगाए होते तो वहाँ पर लिख जाता है कि आपने 3 राउंड लगाए हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कि किसी ने 3 राउंड अगर लगाए होते हैं तो। ऐसे देखिए, सुबह के बैच में कम दिखते हैं, आपको शाम के बीच में यहाँ पर दिख जाएगा। यहाँ पर देखिए 4 राउंड इनको लगाने थे, लेकिन इन्होंने 3 राउंड लगाए। 3 राउंड भी लगाए हैं, 5-16 पे लगाए। तो ऐसे लोग बाहर हो जाते हैं और आपको समय भी उसमें कम दिख जाएगा। ऐसा नहीं है कि समय उनको कम दिख जाएगा। यहाँ पर देखिए 3:38 पर लगाया गया है ये, लेकिन यहाँ पर 3 राउंड लगाए गए हैं। ये आपके चेस्ट नंबर होते हैं। आप देख सकते हैं ये सुबह 6 बजे की दौड़ है, 8:26 पे लगाई गई। आप देख सकते हैं लगभग 1.5-2.5 घंटे आपको लेट दौड़ाया जाएगा। अब आप समझिए कि 7 बजे वालों को कितनी समस्या होने वाली है। डीएसए ग्राउंड, हर ग्राउंड की ये हालत है और हर ग्राउंड का, हर बोर्ड का ऐसा ही रिजल्ट आपको प्राप्त हो रहा है। तो आपको चलिए कुछ हमारे पास जितनी फुटेज आपको दिखाते हैं। ये देखिए, जो हमारे डिसक्वालीफाई उनको गिन लेते हैं हम लोग, कितने में से कितने क्वालीफाई हो रहे हैं उनका प्रतिशत निकाल लेते हैं। ऐसा ही हम करते हैं। देखिए आप लोग देखते चलिएगा, मैंने गिन लिया है कि बैच 2 में कितने लोग आपको फेल हुए हैं। यहाँ पर गिन के फिर भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए 1-2 यहाँ पर। इसके बाद बात करते हैं 3-4 और 5-6-7, यहाँ पर देख सकते हैं 8, और इसके बाद 9-10, और यहाँ पर देखते हैं 10 के बाद हमारा 11, और 11 के बाद हमारे 11, 12, 13, 14 और 15। ये देखिए 59 तक हमारे पास ये आप फुटेज आई। इसके बाद बैच नंबर 3 चालू हो गया है। 75 लोगों को होता है, वैसे एक फुटेज मिस हो गई इसमें। तो इसमें से अनुपात निकाल लीजिए कि 15 चौको 60, लगभग 25% लोग तो इससे फेल हो चुके हैं। तो ये सुबह के बैच की रिपोर्ट है। मैंने अपने एक वीडियो में आपको दिखाया था कि लगभग से 45% लोग बाहर हो गए थे, उसमें से 75 में से 35 लोग बाहर हो गए थे। तो ऐसे ऐसे अलग अलग आपके शिफ्टों की अलग अलग रिपोर्ट आती हैं। तो एक शिफ्ट का और दिखा देता हूँ आप लोगों को। और जो लोग मेरे चैनल के माध्यम से नए आए हों, क्या करें, देखिए वीडियो चल रहा होगा, उसके नीचे अगर आप जाकर के देखें, यहाँ पर आपको ये लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख जाएगा। इसको आपको दबा दीजिएगा, लाल से काला हो जाएगा। और बगल में लगे बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। चलिए आपको एक रिजल्ट और दिखाते हैं। तो देखिए बैच नंबर 3 है, उसी मीटिंग का मतलब कि 30 तारीख का बैच नंबर 3 आप देख सकते हैं 8:45 करीब दौड़ाया गया है। तो 6 बजे का बैच है, 9 बजे दौड़ाया जा रहा है। और ये अभी बैच जो है ये आपके 6 बजे वाले काफ़ी 11 बजे तक दौड़ते हैं। और इसके बाद 11 बजे के बाद फिर 7 बजे वालों की एंट्री होती है और वो लोग लगभग 3 बजे तक दौड़ते हैं। तो स्थिति बहुत ख़राब है। आप लोग जितना पानी हो सके उतना पीते रहिएगा और ज़्यादा भी मत पीजिएगा क्योंकि आपको रेस करनी है। तो आपको चलिए इसमें दिखाते हैं। ये हमारा देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर भी आपको राउंड देखने हैं किसने कितने राउंड लगाए हैं। और आपको फिर में डिसक्वालीफाई बंदे को दिखाते हैं। और आप लोग अगर इस 30 तारीख के डेट का रिजल्ट है, आप लोग इससे अगर संबंधित हो तो अपने रिजल्ट देख लीजिएगा। मैं आपको नाम आपको नहीं बताऊँगा, आप लोग इसको नाम अपने पढ़ते जाइएगा। ठीक है, डिसक्वालीफाई वालों को हम लोग जोड़ लेते हैं। इसकी आपको 75 की पूरी लिस्ट है हमारे पास। चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहले डिसक्वालीफाई हैं 1, 2, 3। इसके बाद बात करते हैं 3, 4, 5, 6, 7, 6-7 हो गए यहाँ तक, और 8 इसके बाद 8, 9, 10, 11 और 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18। 18 के बाद अगर देखते हैं तो 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25। 25 के बाद यहाँ तक देखिए हमारे 75 कंप्लीट हो जाते हैं। तो इसमें देखिए 25, 23, 75, इसमें 33.5% लोग फेल हो चुके हैं। तो ये रिपोर्ट धीरे धीरे करके बढ़ती जाएगी। अब आप देखेंगे, अगर आपको अगले बैच में 11-12 बैच की रिपोर्ट दूंगा अगले वीडियो में, तो वहाँ पर आपको लगभग से लगभग 45% लोग बाहर होते हुए दिखेंगे। क्योंकि जितनी ज़्यादा गर्मी बढ़ती जाएगी उतनी ज़्यादा लोगों की एनर्जी खत्म होती जाती है और सुबह से लेकर शाम तक वो बैठे होते हैं अपने रेस के इंतज़ार में। और ऐसा ही रिजल्ट हमारे सामने आ रहा है। आप लोग अगर इस रेस से संबंधित हो तो अपना देखते जाइएगा। ये हमारा रेस की जो PDF है ये आपको बाहर लगा दी जाती है। अभी वेबसाइट पे अपलोड नहीं किया जा रहा है। बहुत लोगों को समस्या हो रही है। 26 तारीख को रेस वालों की DSA ग्राउंड में उनका रिजल्ट अभी अपडेट नहीं किया गया है। अब आपको डायरेक्ट RRB अपना रिजल्ट दिखाएगा, वहीं से आप लोग देख लीजिएगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, कोई भी सवाल हो, और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब ताकि आने वाली वीडियो आपको प्राप्त हो सके। धन्यवाद।